मैं नई मछली बना रही हूँ, मम्मी मछली बनाने जा रही है। बनी रो रही थी इसलिए मम्मी बना रही है, मैं रोटी बनाऊंगी। देखिए तैयार कर दी है, डाल रही है। ठीक है, मछली खाइए, तल के रखे हैं आप लोगों के लिए। और ये पापड़ ठीक है। अरे खास नाने देख हैं। अब निकलाएगा बर्तन में। देखिए इधर चावल निकाल दिए मम्मी, अब हम लोग खाएंगे। अब मैं जा रही हूँ खाना खाने के लिए। देखिए आप लोग। हेलो गाइस, लो मछली खाओ। ठीक है, मुंह खोलो, मुंह में मैं डाल देती हूँ। लो कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। ठीक है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरी वीडियो देखने के लिए। बाय बाय।